Good afternoon, everyone. How are you doing all? So I hope that you all are very excited for the great weekend which is coming on. So this is Dr. Mukta Agrawal, Technical Director from Inlifehealthcare, a very own company which is designed to protect your health. I hope you all, everybody know that what is Inlifehealthcare. Yes, Inlife has a good range of supplements, which right starting from an Ayurvedic supplements, it does have single ingredient to multiple ingredient products and lot of supplements. Also, Inlifehealthcare has a team of nutritionists which is constantly working towards your health. So do not forget, in every video I want loads and loads of questions and queries from your end, whatever problems you are facing. It can be a hair fall, it can be a skin problem, it can be weight loss, weight gain, it can be you are not able to conceive, fertility related, diabetes, cholesterol, any thyroid problems, any kind of problems, any kind of queries you have, everything has a solution with supplements and a correct diet. If you follow a very good healthy diet, a good exercise pattern and a healthy supplements, then every problem and every disease can be tackled and at least can be maintained. Taki aapki bimari jahan par hai, hum usko wahan par ice lock kar sake, wo wahan se zyada bade nahi, aapki problems, complications bade nahi. Okay, to aaj hum baat karne wale hai. Sabse pehle mujhe bataiye, what are the three macronutrients? Hai koi live hai mere saath jo ek question ka answer de sakta hai? Okay, so three macronutrients are carbohydrates, proteins and fat. So isse chalti hai hamari gaadi, jisko hum bolte hain total calories. What we take is majorly divided into carbohydrates, proteins and fats. So aaj main baat karne wali hu how the proteins are important. Yes, protein is very very important to the body. What is protein? So protein is a macronutrient. Basically it is an amino acid which is made up of, which contains 20 essential amino acids hote hain. I will not go in very deep about the technical aspects of protein because I don't think wo batane ki zyada zarurat hai ki kitne amino acids essential hain, kitne non-essential hain. Ye jaan lijiye ki protein bahut zyada important part hai. Hamari diet mein protein ka hona bahut zyada essential hai. जो गलतफहमी में आज हम जी रहे हैं वो ये है कि प्रोटीन सिर्फ बॉडी बिल्डर्स के लिए होता है. नॉर्मल अगर कोई फीमेल है, हाउसवाइफ है, वो प्रोटीन पाउडर्स नहीं ले सकते हैं या प्रोटीन उनको बिल्कुल भी खाने में नहीं होगा तो भी चलेगा, इज अ मिथ. सो प्लीज कम आउट ऑफ दैट मिथ. बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये जानना कि बॉडी जो प्रोटीन मैंने बताया is majorly made up of 20 amino acids. Isme se 11 are essential amino acids, 11 are non-essential and 9 are essential amino acids. Non-essential kya hote hain? Non-essential amino acids jo body bana leti hai. To matlab aap koi bhi khane ki pradarth body mein, koi bhi protein rich foods aap body ko dete hain, to body produce kar leti hai non-essential amino acids. Lekin essential amino acids, कुछ 9 essential amino acids ऐसे हैं जो body बना नहीं पाती है. So body, which body is not able to make. अब ऐसा होता है कि जो essential amino acids body नहीं बना पाती है, उसे हम body को food के जरिए देना पड़ता है. Right. So there are various foods which contains essential amino acids. कौन से ऐसे foods हैं वो जानेंगे हम आज. इसके बाद हम ये जानेंगे कि कितना protein एक दिन में एक body को required है. बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये जानना. ज़्यादा टेक्निकल में जाने की ज़रूरत नहीं है कि प्रोटीन के असेंशियल नॉन असेंशियल. डेफिनेटली अगर किसी को जानना है सो आई विल डेफिनेटली टेल अबाउट दैट. लेकिन मेजरली ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि प्रोटीन दो प्रकार में डिवाइड किए जाते हैं. वन इज़ फर्स्ट क्लास प्रोटीन एंड सेकेंड इज़ सेकेंडरी प्रोटीन, या जिसको हम सेकेंड क्लास प्रोटीन बोलते हैं, वेजिटेरियन प्रोटीन भी बोलते हैं. अब बहुत सारा ऐसे कन्वर्जेशन, आर्ग्यूमेंट, रिसर्च पेपर्स चलते रहते हैं जहाँ पर ये कहा जाता है कि अगर आपकी डाइट वेजिटेरियन है, अगर आप वेजिटेरियन हैं, आप वेगन डाइट पे हैं, तो
तो आपकी बॉडी में इनफ अमाउंट ऑफ प्रोटीन सप्लाई नहीं होता है, आपको प्रोटीन पाउडर लेना ही पड़ेगा, आप इनकम्प्लीट प्रोटीन खा रहे हैं, बहुत सारा ऐसा कन्फ्यूजन्स हैं एंड वी आर वेरी कन्फ्यूज, हमें नहीं पता हम क्या कर रहे हैं. सो वेजिटेरियन होना क्या गुनाह है, या वेजिटेरियन होने के साथ साथ हम अपना डाइट हेल्दी कर सकते हैं? यस, बींग अ वेजिटेरियन ऑल्सो यू कैन मेक योर डाइट हेल्दी. सी, प्रोटीन सप्लीमेंट्स इज जस्ट एन ऑप्शन, प्रोटीन सप्लीमेंट्स इज एन एड ऑन. आपको मैं अगर मैं बात करूँ एक वेजिटेरियन डाइट की जो काफ़ी हेल्दी है, इट कैन ईजिली कंप्राइज ऑफ 70 to 75 grams ऑफ प्रोटीन. यस, हम वेजिटेरियन डाइट से इतना प्रोटीन बॉडी को पहुँचा सकते हैं ईजिली कैलकुलेट करके. अगर हम हर मील में इक्वल डाइट में प्रोटीन कंज्यूम करें तो अब मैं आपको बताऊंगी कि प्रोटीन किन किन चीज़ों से या किन किन फूड आइटम से आप अपने डाइट को इनकैलकुलेट कर सकते हो. उसके पहले, प्रोटीन अगर बॉडी में नहीं है, अब कई बार ऐसे होता है पता है, विटामिन के टेस्ट हैं, मिनरल्स के टेस्ट हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तक के टेस्ट हैं, बॉडी एवरीथिंग हैज़ अ टेस्ट, बट किसी ने ये टेस्ट नहीं किया है कि प्रोटीन कितना है बॉडी में. अनटिल एंड अनलेस यू डू योर बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस, जिससे हमें पता चलता है कि आपकी मसल्स वीक हो रही है. सो मैनी अ टाइम्स यू गेट लेजी, यू गेट टायर्ड, यू गेट बोन पेन्स, यू गेट मस्कुलर पेन्स, आपको यू आर नॉट एबल टू कॉन्सेंट्रेट इन योर वर्क एंड यू डू नॉट नो द रीज़न. सो द रीज़न कैन बी योर डाइट इज नॉट हैविंग एडिक्वेट अमाउंट ऑफ प्रोटीन. यस, सो वन सिम्टम ऑफ प्रोटीन डेफिशिएंसी कैन बी टायर्डनेस, लेजीनेस. सेकेंड सिम्टम्स ऑफ प्रोटीन डेफिशिएंसी कैन बी अ सिवियर हेयर फॉल. सो बहुत सारी बार यू नो मेनी डॉक्टर्स टेल्स यू विटामिन डेफिशिएंसी हो सकती है, सो दे गिव यू लॉट ऑफ बायोटीन हेयर फॉल के लिए, दे गिव यू लॉट ऑफ विटामिंस, दे गिव यू लॉट ऑफ मल्टीविटामिंस, एंटीऑक्सीडेंट्स इन योर डाइट, बट यू फॉरगेट टू टेक गुड अमाउंट ऑफ प्रोटीन. सो अगर आप प्रोटीन नहीं लेंगे, सो प्रोटीन इज अ बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द बॉडी. यस, प्रोटीन हमारे सेल्स को रिजुविनेट करता है, प्रोटीन बिल्ड करता है बॉडी के सेल्स को, रिपेयर करता है. सो अगर आपकी डाइट में इनफ प्रोटीन ही नहीं है, तो आप कितने भी विटामिंस मिनरल्स ले लें, आपकी हेयर ग्रोथ, स्किन आएगी ही नहीं, स्किन ग्लो करेगी ही नहीं. सो हाउ मच प्रोटीन नाउ? 1 gram per kg बॉडी वेट. सो अगर मैं 50 kgs की हूँ, सो 50 gram per day मेरा प्रोटीन कंजम्पशन है. सो आप ये नहीं कर सकते हम कि अगर हम जिम जा रहे हैं तो आज मैंने प्रोटीन पाउडर लिया, कल मैं जिम नहीं गई तो मैंने प्रोटीन पाउडर नहीं लिया. अरे, डेली की प्रोटीन रिक्वायरमेंट उतनी है, आप जिम जाएंगे तो प्रोटीन रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी, कम नहीं होगी. सो डेली 50 grams प्रोटीन रिक्वायरमेंट फॉर 50 kg. वैसे ही अगर आपका वेट 80 kgs है, सो 80 gram per day per kg. बट फॉर एन एग्जाम्पल, योर वेट, यू आर वेरी वेरी ओबीज, अगर आपका वेट 120-140 kgs है, तभी भी आपके बॉडी का प्रोटीन रिक्वायरमेंट 120 gram 140 gram रहता है. बट इट इज़ नॉट पॉसिबल टू गिव दैट अमाउंट ऑफ बॉडी वेट, सो वी गिव एट टाइम्स आइडल बॉडी वेट, जितना प्रोटीन हम देते हैं. सो डिपेंड करता है आपकी मेडिकल कंडीशन के ऊपर भी, काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है. अगर आप डायबिटिक हैं, अगर आपकी किडनी में स्वेलिंग है, अगर आपका सीरम क्रिएटिनिन लेवल बढ़ा हुआ है, उन केसेस में हम प्रोटीन को कम देते हैं. सो आइडियली एक हेल्दी इंसान को, या फिर आपको अगर अपनी हेयर अच्छे रखने हैं, अपनी स्किन को हेल्दी रखना है, अपनी बॉडी को फिट रखना है, आपको अपने आप को हेल्दी रखना है, सो 1 gram per kg करंट बॉडी वेट शुड बी योर प्रोटीन इनटेक. अब इसको कैसे बढ़ाओगे? सो जैसे मैंने बताया, बीइंग अ वेजिटेरियन ऑल्सो यू कैन इंक्लूड लॉट ऑफ हेल्दी डाइट, लॉट ऑफ सच फूड इन्ग्रीडियंट्स जिसमें प्रोटीन होता है, जिससे आप अपनी बॉडी को हेल्दी बना सकते हैं. अब क्या प्रॉब्लम होती है विद द वेजिटेरियन फूड्स, कि एक फूड इज नॉट हैविंग ऑल एसेंशियल अमाइनो एसिड. जैसे नॉन वेज फूड की अगर मैं बात करूँ, तो चिकन हैज़ ऑल द एसेंशियल अमाइनो एसिड्स, इसीलिए उसको फर्स्ट क्लास प्रोटीन बोलते हैं. लेकिन वेजिटेरियन फूड में जैसे दाल, इट इज़ मिसिंग विद सम एसेंशियल अमाइनो एसिड्स. लेकिन अगर हमने दाल को राइस के साथ कंबाइन कर दिया, जैसे खिचड़ी, इट इज़ अ वेरी गुड फर्स्ट क्लास प्रोटीन. फर्स्ट क्लास नहीं, अगर हम उसे कैटेगराइज नहीं कर सकते, बट स्टिल वी कैन से कि इट इज़ अ वेरी गुड प्रोटीन. सो हम क्या कर सकते हैं, वी कैन मेक अ खिचड़ी जिसमें हम दाल की क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे, राइस की क्वांटिटी कम रखें, लॉट ऑफ वेजिटेबल्स वी कैन ऐड लॉट ऑफ पल्सेस टू इट, एंड एक पॉट मील बन जाता है.
So this can be your lunch and dinner with a very very heavy protein, right? So उसी तरह से हमेशा ये याद रखना है कि in your every meal, जैसे breakfast हो गया, lunch हो या dinner हो, every meal should have a protein snack or a protein thing added to it. Otherwise आपका meal complete नहीं होता. चाहे आप एक mid morning fruit ही क्यों नहीं ले रहे हो, लेकिन उसके साथ आपको protein लेना बहुत ज़्यादा essential होता है, right? Hi Jyoti. Please shoot your questions. अगर आप मुझे हाई हेलो करने के साथ साथ अपने questions भी shoot कर सकते हैं with the video. अगर video interactive है तो it will be very good. Hi Saqib. Saqib का question है कि how to get easy way of protein. Definitely मैं easy way भी बताऊंगी, but थोड़ा सा पहले diet पे भी ध्यान दे दीजिए, because आज मैं लेके बैठी हूँ in life के कुछ products. So आज मैं easy way बताने वाली हूँ. Because it's not easy to cook. Yes, अगर हमें protein अच्छे से diet में चाहिए तो we need to cook a lot. So पहले मैं diet के बारे में थोड़ा protein foods rich, what are the rich foods in protein, उसके बारे में बताती हूँ. So जैसे एक combination मैंने rice and दाल का बताया. Second combination let me tell you of a fruit and roasted chana. So now fruit is a carbohydrate, roasted chana is a insoluble fiber. So अगर हम एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट या इनसोल्यूबल फाइबर को कार्बोहाइड्रेट के साथ कंबाइन कर देते हैं, जिसमें बहुत अच्छा प्रोटीन भी होता है. सो बॉडी में प्रोटीन क्या काम करता है, प्रोटीन एक एनर्जी रिलीज का भी काम करता है. सो प्रोटीन हैज़ लॉट ऑफ बेनिफिट्स फ्रेंड्स. ऐसा नहीं है कि प्रोटीन इज़ जस्ट फॉर वन थिंग. प्रोटीन हैज़ लॉट एंड लॉट ऑफ बेनिफिट्स इन योर बॉडी. सो प्रोटीन आपको इट वर्क्स एज अ एनर्जी स्टोर ऑफ योर बॉडी. सो जब हम कभी कभी डाइट में कार्बोहाइड्रेट या फैट इनफ नहीं दे पाते बॉडी को, तब बॉडी प्रोटीन को भी यूज़ करता है एनर्जी मेटाबॉलिज्म के लिए. प्रोटीन हमारे RBCs को बहुत बहुत सारे फंक्शंस हैं प्रोटीन के. इट इज़ नॉट जस्ट वन फंक्शन. सो वी नीड टू मेक श्योर कि हम प्रोटीन को, अब वेजिटेरियन है, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई नॉन वेज हो. डेफिनेटली इफ़ यू आर अ नॉन वेजिटेरियन, विदाउट गोज इट विदाउट सेइंग मैं आपको बोल सकती हूँ कि आप एग्स ले लीजिए, चिकन ले लीजिए. लेकिन अगेन एग, चिकन, फिश, इनमें प्रोटीन तो है, बट इनको जो बनाने की आपकी रेसिपी है, मेक श्योर कि वो फ्राइड फॉर्म में ना हो. बिकॉज प्रोटीन को अगर हमने फ्राई कर दिया तो उसकी अमाइनो एसिड्स की चेन ब्रेक हो जाती है, योर बॉडी गेट्स नथिंग. आपके बिल्कुल भी प्रोटीन काम का नहीं रहेगा. So once the fish is fried, the half 50% of its protein content, which is the body which needs to be absorbed by the body, is gone. So try to have steamed fish, grilled fish, boiled form mein. Try to have boiled chicken, steamed chicken, grilled chicken. वैसे ही एग को बॉयल फॉर्म में लीजिए. सी नाउ डेफिनेटली देर आर यू नो लॉट ऑफ थिंग्स विच इज़ गोइंग ऑन. सो सदानंद का ये क्वेश्चन है कि क्या 60 इयर्स के अबाव वे प्रोटीन इम्पॉर्टेंट है. सदानंद प्लीज़ ट्राई एंड अंडरस्टैंड. एवरी पर्सन, जैसे मैंने आपको बताया, 1 ग्राम पर kg बॉडी वेट इज़ फॉर एवरीबडी. 1 ग्राम प्रोटीन पर kg बॉडी वेट, एंड इट इज़ रियली नॉट ईजी टू रीच दैट 60 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन पर डे. अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तब भी, अगर आप वेजिटेरियन हैं तब भी. सो माई पर्सनल एडवाइस टू एवरीबडी इज़, अगर आपको लगता है कि योर ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर, ऑल थ्री मील्स के नॉट इनकॉर्पोरेट अ वेरी गुड अमाउंट ऑफ प्रोटीन, देन इट इज़ बेटर टू हैव वे प्रोटीन, बिकॉज वे प्रोटीन इज़ अ वेरी गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन. सो लेट मी टेल यू, जैसे मैंने फर्स्ट सेकेंड क्लास प्रोटीन के बारे में बताया, वे प्रोटीन इज़ नथिंग बट अ प्रोटीन विच इज़ रिमूव्ड इन द सोर्स ऑफ मेकिंग पनीर. जब हम दूध को, दूध अगर फट जाता है राइट, तो उसका जो पानी बच जाता है, जो रिमेनिंग छेना होता है, हम उसका पनीर बना लेते हैं, तो वो पानी को हम वे बोलते हैं. सो दैट वे इज़ वेरी वेरी हेल्दी. फीमेल्स अगर आप मुझे सुन रहे हैं, प्लीज़ उस पानी को मत फेंकिए. यू कैन डायरेक्टली ड्रिंक इट, विच इज़ अ वेरी हाई सोर्स ऑफ प्रोटीन, या फिर अपने आटा लगाने के प्रोसेस में उसको आटा गूंदने में यूज़ करिए, या फिर कढ़ी बनाकर उसका यूज़ करिए, या फिर कोई ग्रेवी में डाल दीजिए. इट इज़ अ वेरी हैवी सोर्स ऑफ प्रोटीन. तो अब क्या करती हैं कंपनियां कि वो वे को लेके दे प्रोसेस इट एंड दे एक्सट्रैक्ट द वे प्रोटीन आउट ऑफ इट. सो वे प्रोटीन इज़ अ वेरी गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन, बट अगेन वे इज़ ऑफ 3 different types. वन इज़ वे प्रोटीन आइसोलेट, सेकेंड इज़ वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट, एंड थर्ड इज़ वे प्रोटीन हाइड्रोसिलेट.
सो वे प्रोटीन आइसोलेट इज फॉर द वेट वॉचर्स, जिन्हें अपना वजन कम करना है, जिन्हें चाहिए कि उनका वजन बिल्कुल ना बढ़े, बिकॉज वे प्रोटीन आइसोलेट में सिर्फ 6-8% प्रोटीन होता है। अगर मैं बात करूँ, सो वे प्रोटीन आइसोलेट इज दिस, ये वे प्रोटीन आइसोलेट है। सो इसमें सिर्फ 6-8%, इनफैक्ट उससे भी कम, बहुत कम अमाउंट ऑफ फैट होता है एंड इट डज नॉट कंटेन। अगर मैं इस पर्टिकुलर इन लाइफ ब्रांड की बात करूँ, सो इट हैज वन स्कूप इज ऑफ 33 grams, विच इज हैविंग 121 calories, आउट ऑफ दैट प्रोटीन इज 27 grams, सो कैलरीज फ्रॉम फैट इज जस्ट 7.2, सो विच इज वेरी वेरी गुड। सो 27 grams आपको एक स्कूप में मिल गया, सो यू आर से 40% ऑफ द प्रोटीन रिक्वायरमेंट इज जस्ट डन। नाउ सदानंद का क्वेश्चन है कि बेस्ट टाइम टू हैव वे प्रोटीन, बेस्ट टाइम टू हैव वे प्रोटीन इज अगर आप एक्सरसाइज करते हैं, चाहे आप वॉक करें, योगा कर रहे हैं, कोई भी तरह की एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो विद इन 30 minutes ऑफ योर एक्सरसाइज पानी के साथ विथ से 150 ml ऑफ नॉर्मल वाटर यू टेक अ स्कूप ऑफ वे प्रोटीन, बहुत अच्छा है, इट विल बी रियली रियली हेल्पिंग यू। अगर मान लीजिए कि आपको यू आर यू नो रियली इन टू गुड अमाउंट ऑफ एक्सरसाइज और आपको लगता है कि मेरे डाइट में से मुझे बिल्कुल ही कम प्रोटीन मिलता है, या फिर आपको प्रोटीन डेफिशिएंसी के सिम्टम्स हैं और आपको 2 scoops ऑफ प्रोटीन आप ले रहे हैं, सो 1 scoop आफ्टर एक्सरसाइज, 2nd scoop शुड बी बेड टाइम। बेड टाइम में प्रोटीन का इम्पॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, बिकॉज जब आप सोते हैं सो बॉडी को फूड की रिक्वायरमेंट तब भी होती है, सो द लास्ट मील ऑफ द डे शुड बी सच मील जो बॉडी में स्लोली रिलीज हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप चॉकलेट खाकर सो गए, आप आइसक्रीम खाकर सो गए, आप डेजर्ट खाकर सो गए, सो विच इज़ अ वेरी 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 बैड हैबिट, क्योंकि एट 3 AM योर इंसुलिन स्पाइक्स। क्या होता है, बॉडी में बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ शुगर है, आपने बॉडी को बहुत हाई अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट या शुगर दिया है, तो इंसुलिन हार्मोन क्या करता है, बॉडी की शुगर को कंट्रोल करता है ना, ताकि वो ब्लड में ना जाए, आपकी शुगर लेवल्स ना बढ़े, तो 3 AM को इंसुलिन एकदम स्पाइक कर जाता है, एट दैट टाइम आपकी शुगर लो होने के चांसेस हो जाते हैं। सो अगर उस टाइम पर आपने रात के सोने के वक्त अगर प्रोटीन दिया होगा बॉडी को, या फिर कोई ऐसी चीज़ जो काफ़ी स्लो रिलीज करे, सो आप कुछ फाइबर भी दे सकते हैं, जैसे आलमंड, मेथी सीड्स, वॉलनट्स, कैमोमाइल टी हम बोलते हैं, जो आपका मेटाबॉलिज्म बूस्टअप ना करे, इंसुलिन को स्पाइक ना करे, ऐसी सारी चीज़ें। सो 2 times हैं बेस्ट टाइम प्रोटीन पाउडर लेने का, 1 is आफ्टर योर एनी टाइप ऑफ एक्सरसाइज, 2nd is बेड टाइम। अगर किसी को वेट लॉस करना है, कोई वेट लॉस के लिए ले रहा है, सो उसका टाइमिंग अलग होगा, दे कैन ऑल्सो यूज वे प्रोटीन एज अ मील रिप्लेसर अलॉन्ग विद सैलड्स, अलॉन्ग विद अदर थिंग्स, विच यू कैन पर्सनली मैसेज मी इन दिस बिलो वीडियो एंड आई विल हेल्प यू। ज्योति बंशाली का क्वेश्चन है, कैन यू प्लीज टेल मी रिलेटिंग टू गैस्ट्रिक। डेफिनेटली ज्योति, आई हैव गैस्ट्रिक प्रॉब्लम। अगेन मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपकी डाइट में प्रोटीन बराबर नहीं है तभी भी आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। एंड ज्योति, आपको भी मैं ये बता दूं कि ऐसा कुछ नहीं है कि आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स है तो आप वे प्रोटीन नहीं ले सकते। यू कैन टेक वे प्रोटीन, बिकॉज वे प्रोटीन में बहुत ज़्यादा लैक्टोज नहीं होता है। यूजुअली जब आपको गैस्ट्रिक ट्रबल्स होते हैं तो ऐसा होता है कि आपको लैक्टोज या मिल्क आप टॉलरेट नहीं कर पाते हो, बट आप वे प्रोटीन ईजिली टॉलरेट कर लोगे। अगर नहीं कर पा रहे हो या आपको ऐसा कोई ट्रबल लगता है, तो यू कैन इंक्लूड प्री एंड प्रोबायोटिक कैप्सूल्स अलॉन्ग विथ हेप्सटेन पाउडर, ये वाला पाउडर से आप ट्राई करिए। दिस इज ऑल्सो वे प्रोटीन, बट इसमें बहुत कम अमाउंट में वे प्रोटीन है, आप इससे ट्राई करके देख सकते हो। इसमें 25 ग्राम का एक स्कूप है, इसके अंदर आपको जो प्रोटीन कंटेंट मिलेगा दैट इज 3 grams। सो आप कम अमाउंट से चालू करिए, बट यू विल फील अ डिफरेंस। प्री एंड प्रोबायोटिक आपको मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग एक कैप्सूल लेना है, बेड टाइम में एक कैप्सूल लेना है, एंड यू विल सी अ ह्यूज डिफरेंस। बाकी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम का जो डाइट चार्ट है, उसके लिए आपको मेरे को मैसेज करना पड़ेगा या ईमेल कर दीजिए आपके सारे एज, हाइट, वेट के डिटेल्स, एंड आई विल श्योरली हेल्प यू। मोहम्मद सादिक का क्वेश्चन है, ही सेइंग इज अ रेगुलर लिसनर, आई एम ग्लैड मोहम्मद। माय कजिन ऑफन यूजेस टू हैव स्टमक प्रॉब्लम, पेन इन स्टमक एंड हेडेक, एनी रेमेडी प्लीज। मोहम्मद सादिक, मुझे आप बताइए कि किस वजह से उनको रहता था ये स्टमक एंड हेडेक, बिकॉज कई बार ये प्रोटीन डेफिशिएंसी का रिलेटेड हो सकता है, तो कई बार ये डाइजेशन रिलेटेड भी हो सकता है।
हेडेक का मेन रीज़न होता है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी. सो बहुत बार अगर आप अपना डाइट हेल्दी रखते हैं, लाइफस्टाइल हेल्दी रख देते हैं, मल्टीविटामिन इंक्लूड करने बोलिए उनको, डाइजेस्टिव एंजाइम्स के सप्लीमेंट लेने बोलिए एंड प्रोटीन डाइट से उनको दीजिए. एज ऑफ नाउ अगर उनको बहुत स्टमक पेन है तो एज ऑफ नाउ उनको आप कोई भी प्रोटीन पाउडर मत चालू करिए. हेडेक के लिए आप उनको मैग्नीशियम कोकोनट वाटर या मैग्नीशियम पोटेशियम रिच फूड्स उनको दीजिए. एज ऑफ नाउ उनके लिए सबसे बेस्ट है कि आप उनका डाइजेशन के लिए डाइजेस्टिव एंजाइम्स दीजिए और मल्टीविटामिन्स एक चालू कर दीजिए. अक्षय वेट लॉस कामरे अक्षय ही इज आस्किंग वेट लॉस की रेमेडीज. डेफिनेटली अक्षय मैं वेट लॉस की वीडियो पे जब आऊँगी तो मैं वेट लॉस की रेमेडी दूंगी. इसके अलावा आप मेरे को पर्सनल इस वीडियो के मैसेज में, मैसेज बॉक्स में या पीएम करके इन लाइफ के मैसेंजर पे भी अपनी क्वेरी छोड़ सकते हैं. आई विल डेफिनेटली हेल्प यू. बाकी मैंने जो ये पाउडर बताया है, डेफिनेटली एनीबडी हु वांट्स टू लूज द वेट कैन हैव दिस. इट्स अ वेरी गुड पाउडर. सो अब हम बात कर रहे थे डाइट से रिलेटेड कि वेट प्रोटीन डाइट से कैसे प्रोटीन का इम्पोर्टेंस इन द डाइट. सो कामड़े अक्षय का एक और क्वेश्चन है, वेट लॉस प्लीज़ गाइड. डेफिनेटली अक्षय कैन यू एलोबरेट लाइक यू नो, मतलब आपको एग्जैक्टली वेट लॉस के लिए मैं क्या गाइड करूँ. मैंने पाउडर आपको बताया, इसके अलावा डाइट चार्ट के लिए आपको मुझे अपना एज, हाइट, वेट, आपके सारे मेडिकल प्रॉब्लम्स. देखिए एक बात याद रखिए, कभी भी डाइट चार्ट ना किसी को भी ऐसे इन वन लाइन हम नहीं बता सकते बिकॉज एवरी पर्सन हैज़ इट्स ओन डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स. सो डाइट चार्ट हैज़ टू बी कस्टमाइज्ड. सो उसके लिए मुझे आपके डिटेल्स लगेंगे. आप प्लीज़ इस वीडियो के एंड में अपने सारे डिटेल्स मुझे मैसेज करके बता दीजिएगा, मैं डेफिनेटली आपको वेट लॉस के लिए हेल्प करूँगी. बाय द टाइम आप इस पाउडर को नोट कर लीजिए, वे प्रोटीन आइसोलेट ऑफ इन लाइफ. इट्स अ वेरी गुड पाउडर फॉर एवरीबडी हु वॉन्ट्स टू लूज वेट. आपको एक टिप देती हूँ अक्षय, आप क्या कर सकते हो, ये पाउडर को आप बेड टाइम विथ वन ग्लास ऑफ मिल्क, यू कैन टेक वन स्कूप ऑफ पाउडर विद द बेड टाइम और इसके अंदर आप वन टेबल स्पून ऑफ स्टिल कोटेड ओट्स या रोल्ड ओट्स या जो भी गुड अमाउंट. मैं प्रोसेस ओट्स की बात नहीं करती हूँ. लेट मी टेल यू वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग, मैं जब भी ओट्स के बारे में आप लोगों को बताती हूँ, सो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द प्रोसेस ओट्स जो आप रेडीमेड सुपर मार्केट से लेके आते हो. ट्राई टू गेट रोल्ड ओट्स या ट्राई टू गेट ओट्स विच हैज़ लॉट ऑफ फाइबर इन इट, जो बहुत ज़्यादा पतले ना हो, थिन ना हो. सो आपको ओट्स की अगर पहचान करनी है कि कौन से ओट्स हमें खाने चाहिए, सो दे शुड नॉट बी वेरी स्मूद इन टेक्स्चर. रोल्ड ओट्स बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं. स्टिल से कट करके जो ओट्स बनाते हैं, दे आर वेरी, उनमें बहुत ज़्यादा ग्रेन होता है, फाइबर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है. सो दोज टाइप ऑफ ओट्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. मुझे कॉन्टैक्ट आप यहीं पे कर सकते हो, एवरी फ्राइडे 3 PM मुझे आप यहाँ पर मिलोगे. इसके अलावा कमेंट बॉक्स में, इन लाइफ के पेज पे, व्हाट्सएप पे, एवरीवेयर यू कैन कॉन्टैक्ट मी एंड माई टीम अक्षय. आई एम नॉट वेरी फार ऑफ, डू नॉट वरी. सत्यम का क्वेश्चन है, प्रोटीन फॉर मैन एंड हेयर ग्रो. ये इसके लिए जो प्रोटीन है ना वो बेस्ट है, वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट. सो सत्यम नाउ सी, अगर आपको वेट लॉस नहीं करना है, अगर आपको यू जस्ट हैव टू मेंटेन द करंट वेट और आपको चाहिए कि बहुत ज़्यादा फैट नहीं आए बॉडी में, जस्ट द बॉडी के जो भी हेयर प्रॉब्लम्स आपको फेस कर रहे हो, तो उसके लिए वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट. सो जैसे मैं बता रही थी कि देर आर थ्री टाइप्स ऑफ प्रोटीन, वन इज़ वे प्रोटीन आइसोलेट, सेकेंड इज़ वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट एंड थर्ड इज़ हाइड्रोसिलेट. सो आइसोलेट इज़ फॉर द वेट वॉचर्स. वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट में इट इज़ वेरी गुड फॉर द पीपल बिकॉज उसमें क्या होता है, इट हैज़ लिटल अमाउंट ऑफ फैट ऑल्सो विच इज़ रिक्वायर्ड फॉर द बॉडी एंड इट गिव्स यू, इट इज़ 80% ऑफ, ये जो पाउडर है इसमें 80% कॉन्सेंट्रेटेड, 20% ऑफ आइसोलेट है. सो दिस इज़ वेरी गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन जिसको अगर हेयर ग्रोथ के लिए चाहिए या मेन के लिए अगर आप देख रहे हो, जिम पर्पज़ के लिए देख रहे हो. सो वे प्रोटीन पाउडर, अगेन वे प्रोटीन इन लाइफ वी हैव टू वर्जन्स. जिनको अगर रॉ पसंद है, जिनको कोई टेस्ट नहीं चाहिए, तो रॉ वे प्रोटीन भी अवेलेबल है. अगर आपको टेस्ट, अगर यू नो यू डू नॉट लाइक द ब्लेंड वंस, सो यू कैन गो विद चॉकलेट फ्लेवर, वनीला फ्लेवर ऑल्सो. सत्यम अगर आप स्किनी हैं तो भी आप वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट ले लीजिए. मैं बहुत जल्दी मास गेनर्स नहीं सजेस्ट करती हूँ. आई सजेस्ट कि मास गेनर लेने के पहले
आप 2 महीना वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट लीजिए, वे प्रोटीन पाउडर लीजिए। वे प्रोटीन पाउडर लेने के बाद 2 महीने उसके साथ में ऑलवेज सत्यम एक और चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपका डाइजेशन अप टू द मार्क होना चाहिए। तो जब भी आप वे प्रोटीन पाउडर या फिर अपना डाइट भी बढ़ाते हो, जैसे अपनी एपेटाइट बढ़ाते हो, खुराक हम जिसको बोलते हैं, सो एट दैट टाइम यू शुड ऑलवेज इंक्लूड डाइजेस्टिव एंजाइम्स टू योर डेली रूटीन। सो 2 कैप्सूल्स ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम्स, इससे आप देखेंगे कि ना कि आपका वजन बढ़ रहा है बट योर हेयर ग्रोथ, योर डाइजेशन प्रॉब्लम, योर वेट गेन, एवरीथिंग विल बी इन प्लेस। बिकॉज रीजन ऑफ गेटिंग स्किनी इज योर डाइजेशन प्रॉब्लम। बिकॉज हम जो भी खाते हैं, हमारा मेटाबॉलिज्म इतना ज़्यादा हाई हो जाता है कि हमारी बॉडी में वो पचता ही नहीं है, द न्यूट्रिएंट्स आर नॉट गेटिंग एब्जॉर्ब। सो 3 चीज़ें हैं सत्यम फॉर यू, वे प्रोटीन पाउडर, डाइजेस्टिव एंजाइम्स एंड एनी मल्टीविटामिन। ओके, DRX सद्दम सैफी का क्वेश्चन है, मुझे अपना वेट इंक्रीज करना है। वाह, वेरी नाइस। सो अभी जो भी मैंने सत्यम को बताया, दैट ऑल अप्लाइज टू यू ऑल्सो सद्दम। वे प्रोटीन पाउडर ऑफ इन लाइफ वे विथ दैट मल्टीविटामिन, इन लाइफ के पास देर इज मल्टीविटामिन फॉर मेन एंड मल्टीविटामिन फॉर वुमेन, दोनों ही अवेलेबल है। सो एज पर योर जेंडर यू कैन चूज द सप्लीमेंट एंड डाइजेस्टिव एंजाइम्स। डाइजेस्टिव एंजाइम्स लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, यू हैव टू टेक इट। इसको लेने का जो डोसेज है दैट विल बी 2 स्कूप्स पर डे फॉर द स्टार्ट। 1 स्कूप कोई भी एक्सरसाइज आप करते हैं, मॉर्निंग वॉक ही चाहे आप कर रहे हो, योगा कर रहे हो, जिम जाते हो, एनी टाइप ऑफ एक्सरसाइज, उसके बाद में पानी के साथ लेना है। बेड टाइम में यू हैव टू टेक इट विद 1 कप ऑफ मिल्क, 150 ml ऑफ मिल्क के साथ 1 स्कूप पाउडर। सत्यम, आप कितने भी स्किनी हो, यही रेमेडी आप ट्राई करिए, ट्रस्ट मी आपको रिजल्ट आएगा। फिर भी यू कैन फील फ्री टू मैसेज मी, कॉल मी। आपको कुछ भी डाउट रहते हैं, आपको रिजल्ट नहीं आता है, बट एटलीस्ट 2 महीने जैसे मैंने बताया वैसा करिए, उसके बाद हम मास गेनर पाउडर भी इंक्लूड करेंगे। ओके, सो हाई सैम, फॉर हाउ मच टाइम? सैम, कैन यू बी मोर एलोबोरेट, फॉर हाउ मच टाइम, फॉर वॉट? आप अपना क्वेश्चन दोबारा पूछ सकते हैं। आई एम हैप्पी दिस वीडियो इज गेटिंग इंटरैक्टिव। कोई और भी हैं प्लीज़ अपने सवाल पूछिए, डू नॉट कीप एनी डाउट, इट इज़ अ ओपन फोरम। बिकॉज हम प्रोटीन की बात कर रहे हैं जिसमें मुझे बताने लायक कुछ भी नहीं है, जितने क्वेश्चंस आपकी तरफ से आएंगे उतना ज़्यादा दिस सेशन कैन बी मोर इंटरैक्टिव, उतना ज़्यादा हमें पता चलता है। सो प्लीज़ डेफिनेटली योर क्वेश्चंस आर इम्पॉर्टेंट। सैम, आई एम वेटिंग फॉर यू, फॉर हाउ मच टाइम, फॉर वॉट, प्लीज़ बताइए। ओके, आई थिंक सैम इज़ नॉट अवेलेबल विद अस नाउ। Okay, so let me go a little ahead. So I was talking about, we have another question from Sohib Qureshi. Weak person can also take. Yes, Sohib, weak person can also take. Protein अगर नहीं है डाइट में, इसीलिए आप वीक हो रहे हो। सो अगर आपको लगता है कि आपका डाइजेशन उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, सो यू कैन स्टार्ट विथ हेप्सटिन पाउडर जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद में स्लोली ग्रेजुअली यू कैन मेक योर सेल्फ एंड हैव वे प्रोटीन पाउडर। उसके बाद में यू अलॉन्ग विद दैट यू कैन शेयर मी विद अ प्रॉब्लम, बिकॉज वीक है तो किस वजह से वीक है। डाइजेशन प्रॉब्लम यूजुअली होती है जिसकी वजह से आप वीक होते हो, प्रोटीन उतना अच्छा नहीं होता। सो ओवरऑल बाकी चीज़ें तो डाइट में ऐड करेंगे ही, उसके साथ यू कैन हैव हेप्सटिन पाउडर। अमन बोल रहे हैं आई एम फैटी, नो इश्यूज अमन, व्हाट टू लाफ ऑन दैट, वी ऑल आर फैटी आई गेस, but it's just ki that you know we all are lighter but we are on the wrong planet. Agar aap Mars pe jayenge to I guess your weight will be half. So do not worry, for you whey protein isolate and a very good exercise regime and a good healthy high protein diet will work. Shafat Hussain, so we have lot more questions coming, let me quickly read them. I have dryness on my face over last 1 month and I have 2 weakness in muscles. This is 100% protein deficiency. So friends, मैं इसी चीज़ की बात कर रही थी। So now this will not be known by any doctor. Shafat, अगर आप हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ बताइए, क्या ऐसा है कि आपकी डाइट में प्रोटीन के फूड्स बहुत कम हैं? आपके मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए यू हैव टू इंक्लूड अ वेरी गुड प्रोटीन इनटेक इन योर डाइट। क्विकली नोट कर लीजिए शफत, आपको अपने डाइट में अगर आप वेजिटेरियन हैं you have to include lot of dals, pulses, low fat paneer, soya paneer, tofu, soya milk and also a very good amount of fiber in your diet. आपको include करना है जैसे salads
आप रोस्टेड फॉक्स नट्स जिसे मखाना बोलते हैं वो भी इंक्लूड कर सकते हैं। चिया सीड्स आपको कंपलसरी 2 टीस्पून लेना है अपने डाइट में। ये सारी चीज़ें आपको लेनी है, कंज्यूम करनी है अपने मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। एडॉन में आपको वे प्रोटीन पाउडर इज अ मस्ट, यू हैव टू टेक इट। विद दैट यू हैव टू टेक डाइजेस्टिव एंजाइम्स, क्योंकि ये जो ड्राइनेस ऑफ माउथ आया है ये इज बिकॉज ऑफ इम्प्रॉपर डाइजेशन। आई होप शफ़त मैंने आपका क्वेश्चन आंसर किया है। कामड़े अक्षय का क्वेश्चन है यहाँ पे, वॉट आर द साइड इफेक्ट्स इफ वी कंज्यूम मोर प्रोटीन देन अवर बॉडी नीड। अक्षय अगर आप ज़्यादा प्रोटीन कंज्यूम करेंगे तो योर प्रोटीन, सी प्रोटीन को जो हमारा ऑर्गन बेसिकली विच गेट्स अफेक्टेड इज योर किडनी। सो देर इज़ अ फिल्ट्रेशन विच किडनी हैज़ टू, देर इज अ फिल्ट्रेशन। जैसे एक जाली होती है, जैसे हम चाय की चलनी होती है, वैसे ही हमारी किडनी में एक जाली है। सो अगर आप एक्सेस प्रोटीन दे दोगे बॉडी को, सो योर किडनी कैन गेट अफेक्टेड। सो इन लेटर ऑन इवन योर किडनी, इवन योर लिवर कैन गेट अफेक्टेड। सो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ये जानना कि आप कितना ब्रेक डाउन कर रहे हो। अगर आप एक हैवी ट्रेनर हो, सो यू कैन गो अप टू 1.5 ग्राम पर kg बॉडी वेट। बट अगर आप, बिकॉज आपका जब आप जिम करते हो या बॉडी ट्रेनिंग करते हो या मसल बिल्डिंग करते हो, तब आप मसल को ब्रेक डाउन भी करते हो। सो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ऐसा नहीं होना चाहिए कि बॉडी बिल्कुल भी रिटेन नहीं कर रही है। बॉडी इज रिटेनिंग ऑल द टॉक्सिक केमिकल्स एंड डैमेजिंग द किडनी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सो वेरी हाई प्रोटीन कंजम्पशन इज नॉट एट ऑल एडवाइजेबल। सैम, फॉर हाउ मच टाइम वुड अ पर्सन हैव टू टेक द वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट एंड एनी साइड इफेक्ट्स? वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट यू कैन टेक लाइफ लॉन्ग ऑल्सो सैम, बट आई वुड सजेस्ट इट टू टेक इट एटलीस्ट फॉर 6 months एंड देन ट्राई विद द 6 months, ट्राई टू चेंज योर ईटिंग हैबिट्स ऑल्सो। सी सप्लीमेंट्स कैन ऑलवेज बी योर सपोर्टिव फ्रेंड्स, दे कैन नॉट बी स्टे विथ यू लाइफ लॉन्ग, राइट? ज़रूर अब मैं आपको बोल भी दूँ तो आप लाइफ लॉन्ग तो नहीं लोगे ना कोई सप्लीमेंट्स। सो बेटर क्या है, बेटर तरीका है कि 6 महीने में आप ये सप्लीमेंट्स के साथ साथ अपनी डाइट को बहुत अच्छा हेल्दी रखिए। ट्राई कि आप अपने हर मील में प्रोटीन इंक्लूड करिए। सो बाय द टाइम 6 months आप अपनी एक्सरसाइज रूटीन बना लेंगे, अपनी डाइट हेल्दी कर लेंगे, देन यू कैन स्लोली एंड ग्रेजुअली गेट ऑफ द प्रोटीन ऑल्सो। और इवन इफ़ यू आर टेकिंग लाइफ लॉन्ग, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। इट इज़ वेरी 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 सेफ। दैट इज़ वाई इन इनलाइफ वी हैव गॉट आयुर्वेदिक सर्टिफिकेशन फॉर ऑल दिस प्रोटीन पाउडर्स। शफ़त, हाउ कैन आई मेक मसल स्ट्रॉन्ग? आई हैव ऑलरेडी आंसर्ड योर क्वेश्चन। हबीबुल्ला, हालो, आई एम हार्ट गेनर, हाउ टू गेन साइज? दिस आई वुड लाइक टू सेपरेटली आंसर, बिकॉज मैं नहीं चाहती हूँ कि यू नो जो लोग जनरल हेल्थ का क्वेरी के लिए यहाँ पर आए हैं दे गेट मिस गाइडेड। बिकॉज हबीबुल्ला, बॉडी गेनिंग इज समथिंग अ वेरी डिफरेंट थिंग विच एवरीबडी डज नॉट वॉन्ट टू डू। सो आप मुझे, आपका ये मैसेज रहेगा मेरे पास आफ्टर द लाइव वीडियो, आई विल श्योरली आंसर दिस कि आपको कैसे गेन कर सकते हो। यू कैन यूज मास गेनर वॉट इन लाइफ हैज, और यू कैन शेयर योर डिटेल्स, वी कैन शेयर अ डाइट चार्ट टू यू। हाई मोहम्मद यूसुफ, आपका क्वेश्चन विच प्रोटीन इज गुड? सो विच प्रोटीन इज गुड मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, बट सिंस यू जस्ट ज्वाइन मी, वे प्रोटीन इज ऑलवेज गुड। वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट फॉर एवरीबडी हु वॉन्ट्स टू गेन मसल्स, हु वॉन्ट्स टू गेन लीन बॉडी, एंड वे प्रोटीन आइसोलेट इज फॉर द वेट वॉचर्स। सौरभ प्रधान, आई एम 55 बट वेट ओनली 55, आई एम 5.5 inches बट वेट ओनली 55, आई वॉन्ट टू इंक्रीज माई मसल मास एंड इंक्रीज माई वेट बट आई कैन नॉट इंक्रीज वेट। हाई सौरभ, तो मैं वही बोलना चाह रही थी कि आपका वेट इसलिए इंक्रीज नहीं हो रहा है क्योंकि आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। फॉर दैट यू विल नीड वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट, यू विल नीड डाइजेस्टिव एंजाइम्स एंड अ मल्टीवाइटमिन। ये 2 महीना आप करिए एंड देन यू विल सी द रिजल्ट। हाई शफ़त, व्हाट आर द साइड इफेक्ट्स ऑफ वे प्रोटीन? आई हैव हर्ड फ्रॉम अदर्स दैट इट हैव मेनी साइड इफेक्ट्स। प्लीज़ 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 अपना कान और अपना दिमाग आप यूज़ करिए, प्लीज़ डू नॉट हियर फ्रॉम एनीबडी एल्स प्लीज़। बिकॉज बहुत सारे यू नो देर आर मेनी मेनी रिसर्चेज एंड मेनी मेनी पीपल सेइंग 10 different things, बट लेट मी गिव यू अ प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन। अगर जो हम पनीर बनाते हैं उसका पानी हम पी सकते हैं, तो वाई नॉट अ वे प्रोटीन पाउडर? इट्स अ प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन। वे प्रोटीन पाउडर के साइड इफेक्ट्स बिल्कुल भी हो ही नहीं सकते। अगर उसके साइड इफेक्ट्स होते तो उसे आयुर्वेदिक सर्टिफिकेशन नहीं मिलता, राइट? उसे एक ऐसी कंपनी प्रमोट नहीं करती है, उसे एक ऐसी कंपनी सेल नहीं करती जिसके एग्जीक्यूटिव्स आपके टच में रहते हैं। सो आपको बहुत जानना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दैट इन लाइफ
वे प्रोटीन. सी आई एम नॉट टॉकिंग, जनरली भी मैं बात करूँ वे प्रोटीन इज सेफ, बट या देर आर फ्यू फेक कंपनीज. नाउ आई डू नॉट वॉन्ट टू गो इन डेप्थ अबाउट इट. डेफिनेटली वो चीप क्वालिटी वे प्रोटीन या रॉ मटेरियल यूज करते हैं, सो यू हैव टू बी अवेयर अबाउट इट. सो बेस्ट ये है, गो विद अ कंपनी हुज पीपल आर अटैच टू यू, जो कंपनी आपकी केयर करे, जिनके रिव्यूज अच्छे हैं, जो कंपनी आपको पूछे. यू कैन ऑलवेज गो विद दोज कंपनी, दोज पीपल, यू कैन ट्रस्ट देम. तौसीफ अहमद, आपका क्वेश्चन है हाउ टू गेट ओवर वीकनेस. आई हैव ऑलरेडी आंसर्ड दिस, सो अगर आप ये पूरा वीडियो सुनेंगे सो यू विल गेट योर क्वेश्चन का आंसर. मैम हाउ अस लबरडा प्रोटीन, सॉरी सुहेब, आई विल नॉट टॉक अबाउट एनी अदर ब्रांड देन इन लाइफ, बिकॉज यू नो आई ओनली नो अबाउट इन लाइफ एसेंस. मुझे इन लाइफ के कस्टमर्स का रिव्यू आता है, बट यू एज आई टोल्ड यू, आप कोई भी कंपनी को ट्रस्ट करिए उस लेवल तक ही. अगर वो कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स आर इन टच विथ यू इवन आफ्टर यू आर मेकिंग अ परचेज, देन ओनली यू कैन से दैट अ कंपनी इज गुड और ट्रस्टवर्दी. प्लस उनके रिव्यूज आप पढ़िए, प्लस आप अपना इंग्रेडिएंट्स रीड करिए, क्वालिटी आपको अपने आप समझ में आ जाएगी. मोहम्मद मसूद, सजेस्ट एनी नेचुरल डाइट इंस्टेड ऑफ प्रमोटिंग वे प्रोटीन. मसूद मैं बिल्कुल भी वे प्रोटीन प्रमोट नहीं कर रही हूँ, मैं बिल्कुल नेचुरल डाइट ही प्रमोट कर रही हूँ. एंड स्टिल माय पॉइंट इज दैट ओनली कि आपको नेचुरल डाइट से ही अपना प्रोटीन इंटेक बढ़ाना चाहिए. मैंने स्टार्टिंग ऑफ वीडियो में भी ये चीज़ बोली थी कि वे प्रोटीन या प्रोटीन सप्लीमेंट उन लोगों के लिए है जो कुक नहीं कर सकते, या जिन्हें ऐसा लगता है कि हमारा डाइट में हम कितना भी कोशिश करें बट प्रोटीन को इनफ अमाउंट ऑफ प्रोटीन कंज्यूम नहीं कर पाएंगे. मैंने ऑलरेडी बताया है, मैं थोड़ा सा और बताऊंगी प्रोटीन के बारे में. सो, जैसे मैंने बताया, वेजिटेरियन सोर्स ऑफ प्रोटीन में दाल एंड राइस इज़ अ वेरी गुड कॉम्बिनेशन. इसके अलावा यू कैन गो विथ चिया सीड्स, यू कैन गो विथ पल्सेस. स्प्राउट्स अभी बहुत एक अच्छा ऑप्शन है, बिकॉज स्प्राउटेड पल्सेस जब आप कंज्यूम करते हैं सो दैट इज़ वेरी इजीली डाइजेस्टेबल. उसमें बहुत अच्छा आपको डाइजेस्टिव एंजाइम्स बहुत काफ़ी अच्छे से रिएक्ट करते हैं, प्रोटीन एब्जॉर्प्शन काफ़ी अच्छा मिलता है बॉडी को. प्लस आपको सारा का सारा पल्स में जितना भी प्रोटीन है उसका एटलीस्ट 80% बॉडी एब्जॉर्ब्स इट. सो आप स्प्राउटेड भेल बनाकर ले सकते हैं या फिर स्प्राउटेड सब्जी बनाकर ले सकते हैं. एंड जिन लोगों को हाइपोथायरॉयड की शिकायत है वो लोग स्प्राउट ना करें, वो लोग नॉर्मल बॉयल करके पल्सेस कंज्यूम कर सकते हैं. दाल इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन फॉर प्रोटीन. जिन लोगों को थायरॉयड की प्रॉब्लम नहीं है, दे कैन ऑलवेज टेक सोया पनीर, टोफू एज अ गुड सोर्स ऑफ पनीर प्रोटीन इन द डाइट. नॉन वेजिटेरियन के लिए ऑलरेडी मैंने बताया किस फॉर्म में कौन सा प्रोटीन सोर्स उनको लेना है. सोएब कुरेशी, मैम लबरडा प्रोटीन इज गुड इन कंपेयर ऑफ वे. सोएब, डेफिनेटली आई विल लुक इन टू इट. टू बी वेरी फ्रैंक, लबरडा नाम मैंने नहीं सुना है, शायद कुछ कोई और नाम होगा इसका. मैं इसके बारे में स्टडी करके आई विल डेफिनेटली गेट बैक टू यू. सत्यम कुमार, इज क्रिएटिन बैड फॉर किडनी? डेफिनेटली नॉट. अगर आप बॉडी बिल्डिंग में हैं, जिम करते हैं, तो आप क्रिएटिन सप्लीमेंट्स कंज्यूम कर सकते हैं, बट अगेन उसका एक प्रॉपर डोसेज होता है, एक प्रॉपर तरीका होता है लेने का. इफ़ आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ मैसेज में रखिएगा, आपके डिटेल शेयर करिएगा, वी विल गाइड यू विद द प्रॉपर टेक्निक. हाई शुभम, इम्पॉर्टेंस, प्लीज़ अपना क्वेश्चन, पूरा कंप्लीट क्वेश्चन बताइए, अदरवाइज इट इज़ वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू आंसर. ओके, आई गेस इट्स अ टाइम टू से गुड बाय. सो आई होप आपको समझ आया होगा इम्पॉर्टेंस ऑफ प्रोटीन. सो प्लीज़ अपने डाइट को बहुत अच्छा रखिए. प्रोटीन डेफिशिएंसी कैन लीड टू लॉट ऑफ साइड इफेक्ट्स, सो ट्राई एंड अंडरस्टैंड. विटामिन डेफिशिएंसीज कैन बी फिगर्ड आउट, बट प्रोटीन डेफिशिएंसी यू ओनली कैन फिगर इट आउट. सो आपको प्रोटीन को बहुत अच्छा रखना है डाइट में. ध्रुव का क्वेश्चन आया है, स्पिरुलिना इज गुड फॉर हेल्थ? यस, स्पिरुलिना इज वेरी गुड फॉर हेल्थ, बट जब हम बात करते हैं स्पिरुलिना पाउडर की या स्पिरुलिना जूस की, तब उसमें आपको प्रोटीन मिलता है. बट वेन यू टेक इट एज अ कैप्सूल या एक्सट्रैक्ट फॉर्म में जब आप लेते हो, बाकी सारे बेनिफिट्स आपको स्पिरुलिना के मिलेंगे, बट उसका प्रोटीन कंटेंट उतना नहीं मिलता है बॉडी को. तफसीफ अहमद, वॉट अबाउट एग्स? आई एम नॉट एबल टू ईट एग्स. अगर आप एग नहीं खा पा रहे हैं सो इट इज़ बिकॉज ऑफ योर डाइजेशन प्रॉब्लम. डाइजेस्टिव एंजाइम्स चालू करिए, हो सकता है एग का पचना चालू हो जाए. ट्राई टू ईट एग वाइट्स, योक थोड़ा हैवी होता है डाइजेस्ट करने के लिए.
Okay friends, so I hope you have noted all the important points. Kuch rahe bhi gaya, so I'm always available. So take care. Till then, have a very, very good weekend. Bye-bye. Have a nice weekend. Take care. Be safe. Be healthy.